संडे स्पेशल में आज मैं बनाने जा रही हूँ पिन खजूर, जिसे कहते हैं खजूर, डेट्स, इसकी खीर। तो इसमें अपन डालेंगे दाख, किशमिश और ये चारोली। फ्रेंड्स, ये तीनों चीज़ें प्रोटीन से भरपूर होती हैं, फाइबर से भरपूर होती हैं, कैल्शियम से भरपूर होती हैं, आयरन से भरपूर होती हैं। ये सारी चीज़ें आप अगर खाली खाएंगे दाग को तो ये आपका वेट लॉस करेगी, लेकिन जब आप इसे दूध के साथ खाएंगे तो आपका वेट गेन करेगी। ठीक है, ये प्रोटीन है। जो काम बादाम करती है वही काम ये चारोली करती है। इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर होता है और बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, तो आपको देर तक भूख नहीं लगने देती, इसलिए ये वेट लॉस करती है। लेकिन जब आप इसे दूध के साथ लेंगे तो प्रोटीन जब दूध के साथ मिलाया जाता है तो वो आपका वजन, आपका वेट गेन करता है। और ये है डेट्स, पिन खजूर। देखिए, इसमें कैल्शियम होता है, आयरन होता है और प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, बहुत ज़्यादा विटामिन होते हैं, इसमें मिनरल्स होते हैं। ये भी आपका वेट लॉस करती है अगर आप इसको खाली खाएंगे। तीन पिन खजूर, सिर्फ 3 डेट्स डेली खाली पेट, तो ये आपको देर तक भूख नहीं लगने देगी और जिससे आपका वेट लॉस होगा। और इन सब में आयरन होता है, चूंकि तो आयरन आपका ब्लड बढ़ाने में हेल्प करता है, जिससे आपका हीमोग्लोबिन बढ़ता है। ठीक है, तो अब लेकिन अब कैसे मैं इस बार आपको वेट गेन करने के लिए रेसिपी डाल रही हूँ संडे स्पेशल। बहुत से लोगों ने कहा है कि हम लिनथीन हैं, हम जो है दुबले बहुत हैं, हमें ब्लड की कमी है, एनीमिया है हमें, तो उसके लिए आपको इसी रेसिपी डाली। तो मैं आज ये संडे स्पेशल में दूध के साथ इन चीज़ों को बनाऊंगी। जब दूध के साथ इन चीज़ों को बनाएंगे तो ये वेट गेन करेगा। प्रोटीन है इसमें, और इसमें फाइबर है, कैल्शियम है, और इसमें आयरन है बहुत ज़्यादा मात्रा में। तो ये सारा आपका ब्लड भी बढ़ाएगा, आपको एनीमिक होने से बचाएगा, और जो है आपका वेट गेन करेगा। तो देखिए, मैंने दूध बॉईल होने के लिए रख दिया है। अब मैं थोड़ा सा डेट्स की वो निकालूंगी, इसमें बीच में जो गुठली होती है वो निकाल के मैं इसको 4 पीस में कर लूंगी। 4 पीस अपन इसमें बॉईल करेंगे, और ये तो वैसे डल जाएगी दोनों। फ्रेंड्स, इसमें क्या कभी कभी दूध फट जाता है, क्योंकि ये डेट्स भी कभी थोड़ी सी खट्टी होती है, ये भी कभी थोड़ी सी खट्टी होती है, लेकिन वो कोई दिक्कत नहीं देता है। फटा हुआ दूध और ज्यादा फायदा करता है आपको, तो आप उसकी टेंशन मत लीजिएगा। आप इसको बस बॉईल होने दीजिए। ठीक है, दूध फटे ना फटे उससे कोई मतलब नहीं है, बस दूध आधा रह जाना चाहिए। ठीक है, और इसको आप जैसे 2 मेंबर्स की बना रही हूं मैं, तो देखिए इसमें मैंने 6-7 ली हैं छोटी साइज की। और अगर आप अपने लिए बना रहे हैं सिंगल, तो ये 10 दाने लेंगे, या आप 15 ले सकते हैं, 10 से 15। और ये सिर्फ आप 3 दाने लेंगे। ठीक है, 3 डेट्स लेंगे, इससे ज्यादा आप नहीं लेंगे। ठीक है, क्योंकि ज्यादा लेने से आपको दस्त हो सकते हैं, आपको फीवर हो सकता है। ज्यादा ये लेने से, ओवर डाइट करने से, इसकी ओवर ईटिंग करने से आपको थोड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो इसकी सिर्फ 3 लेंगे, इसके 10 दाने लेंगे, या 10 से 15 तक आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं बताती हूँ आपको साफ करके। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सबको पीसेस कर लिया है छोटे छोटे से। ये देखिए 4-4 पीस कर लिए हैं मैंने। अब मैं इसको, ये दूध भी बॉईल हो चुका है, देखिए मैं इसमें सबको डाल देती हूँ। अब इसको बॉईल होने देंगे अपन, दूध आधा रह जाए तब तक इसको बॉईल करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी है, ये आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाती है। देखिए अब ठंड शुरू हो गई है, थोड़ा सा मिला के थोड़ा सा हीट भी देते हैं बॉडी को, तो जो है इसलिए भी इसको ठंड में खाना चाहिए, क्योंकि आपकी बॉडी को हीट देते हैं और ये कफ का नाश करते हैं सारा। तो जैसे दूध आपका कफ बढ़ाता है, खाली दूध, लेकिन जब इसमें आप ये डाल देते हैं पिन खजूर जब इसमें डाल देते हैं डेट्स, तो ये आपके कफ का नाश करती है। अगर आपको बहुत ज्यादा खांसी जुकाम रहता है, खांसी चल रही है, तो आप 3 दिन तक रात में इसको 3 पिन खजूर थोड़े से 2 कप दूध में बॉईल करके, जब तक दूध 1 कप ना रह जाए तब तक बॉईल करके, और उसको रात में खा के, और उसके बाद कुछ भी पानी वानी कुछ नहीं पीना, और आप सो जाइए। देखिए आपको 3 दिन में आपका जुकाम या कफ, खांसी ये ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स देखिए, बनाइए, देखिए मैं बन जाता है तब मैं आपको बताती हूँ उसको। देखिए फ्रेंड्स, ये लगभग बॉईल हो चुके हैं। इसका थोड़ा सा देखिए रेडिश कलर आ चुका है। देखिए अभी इसमें से भाप निकल रही, तो ढंग से कलर दिखाई नहीं दे रहा है, बाकी इसका थोड़ा सा पिंक रेड जो है वो कलर आ चुका है इसमें। तो देखिए अब मैं आपको कटोरी में निकाल के बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये बन के तैयार हो चुकी है। देखिए इसमें डेट्स है और
चारोली है और इसमें ये है दाख है, छोटी दाख। फ्रेंड्स देखिए, जितनी भी नेचर में चीजें हैं वो सारी आपको फायदा पहुंचाती हैं। बस ये आपको देखना है कि आपको कैसे खाना है, कब खाना है और किस चीज के लिए खा रहे हैं आप। उस हिसाब से उसको बना के खाइए, कच्चा खाइए, सादा खाइए। तो फ्रेंड्स मेरी चैनल लाइक सब्सक्राइब कीजिए और इसका आनंद लीजिए, संडे स्पेशल रेसिपी। और अगर आपको मोटे होना है तो आप दूध में खाइए, अगर आपको दुबले होना है तो आप सादा खाइए, पिन खजूर खाइए, दाख खाइए, ये प्लेन खाइए। और अगर आपको हेल्थ बढ़ाना है, अपने मसल्स बनाने हैं, बॉडी बनानी है, या आपको मोटे होना है, या आप डेली 1 घंटा एक्सरसाइज करते हैं, तो उसके बाद आप दूध में इसको बॉईल करके खा सकते हैं। और आपको कफ अगर रहता है तो भी आप ये रात में सोते टाइम खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये खाइए और थैंक्स फॉर वॉचिंग।